हेलो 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 वेलकम बैक। तो आज ये वाला बॉक्स देख के आप लोगों को लग रहा होगा ये क्या है, और अल्टीमेटली हम लोग के यहाँ ऑर्डर आ गया है जिसका मैं बहुत दिन से इंतज़ार कर रहा था कब आएगा। जैसे मैंने ऑर्डर प्लेस करके मैं वेट ही कर रहा था। तो चलिए ये अनबॉक्स कर देते हैं। और जैसे कि आप लोगों ने तो पता लगा ही लिया होगा, फ़ोटो तो देख करके आप लोग थंबनेल में आप लोगों को पता ही है क्या है। और ये है हम लोग का, चलिए थोड़ा सा निकलने दीजिए। हाँ चलिए, तो देखिए, तो ये तो हम लोग का सेवर वैल्करी है और लॉन्चर के साथ है। एलआर लॉन्चर है, इसको एलआर लॉन्चर है, ये स्ट्रिंग लॉन्चर और साथ में ही है। और हम लोग को फ्लिपकार्ट में तो हम लोग को मिल रहा था, मतलब उसमें हम लोग को मतलब 900 में हम लोग को खाली बेबलेट मिल रहा था। तो मैंने ये ऑर्डर कर दिया ये से अमेज़ोन से, जिसमें लॉन्चर भी मिल रहा था। और देखिए कैसे है, और फ्लेम ब्रांड का है ये, तो आप लोगों को पता ही है। और जितना बिकते हैं फ्लेम वाला बिकते हैं। तो यहाँ पे लॉन्चर के साथ था इसलिए, और बॉक्स भी था। सबसे बड़ी बात तो बॉक्स था। जैसे हम लोग का डीवी वेलेट में मतलब जितना भी अनबॉक्स किए हैं, जैसे कि डायनामाइट बेलियल या फिर हम लोग का साइक्लोन रेगन रॉक, वो तो खाली पैकेज में था ही नहीं, डब्बा ही था ही नहीं, तो मज़ा भी नहीं आया। तो ये तो पूरा पैकेज, ओ क्या सही है, मज़ा आ गया देख के। हमको एकदम ओरिजिनल टाइप का भी पैकेट दिया है। और खाली मतलब जहाँ टकाराटो में लिखे रहते हैं वहाँ पे हम लोग का फ्लेम है। चलिए खोलते हैं। तो वाह वाह, सेलो टेप ये साइड भी काट दिए, वाह नाइस। और ये किधर है, और सेलो टेप किधर चिपक गया मेरा, और किधर किधर, और हाँ यहाँ पे, और यहाँ पे, और हाँ खुलेगा नहीं फिर, अच्छा अच्छा हाँ, फिर यहाँ पे भी खोल लेता हूँ। वाह, अरे यार कटो ना ठीक से, अरे कट गया, हाँ खुल गया, वाह। ओहो हो, बहुत एक्साइटेड हूँ मैं देखने के लिए। ओ भाई, अरे वाह, ये तो हम लोग का बेबलेट है। वाह वाह, अच्छा लग रहा है। और ये तो हम लोग का टिप है, पूरा टिप ही है। और चलिए तो और लॉन्चर देख लेते हैं। वाह वाह, और कुछ नहीं है, डब्बा बॉक्स खाली है। और यही है बॉक्स कंटेंट। तो एगो स्टिकर मिला, और ये क्या है, दो गो है। अच्छा, जो सेलर सेलर है वो 5 स्टार के रिव्यू मांग रहे हैं वो लोग। और ज़रूर मैं दूंगा 5 स्टार, क्योंकि ये बेबलेट मुझे बहुत ही पसंद आया। देख के ही हमको, वाह, लॉन्चर भी सही लग रहा है। वाह, लॉन्चर में मैं फ़ैन हो गया लॉन्चर का। ये वाह वाह, साउंड सुन रहे हैं, कड़ाक कड़ाक, अच्छा लग रहा है ये तो चलिए इसको, ये तो राइड मोड में है, तो इसको चलिए इसको हटा करके देखते हैं कैसे हम लोग का लेफ्ट मोड होता है। और वाह वाह, गिर गया। चलिए, ओ अच्छा, तो अपसाइड डाउन कर देंगे, मतलब आपका जैसे लॉन्चर था ऊपर साइड, तो इसको नीचे कीजिएगा तो ये हम लोग का एल हो जाता है, मतलब लेफ्ट हैंड हो जाएगा अभी। वाह, और इसको मैं लगा लेता हूँ, यस, ये तो बहुत इजी है। वाह, हाँ लग जा, हाँ लग गया। और ये हम लोग का लेफ्ट स्पिन हो गया, ये बेबलेट यहाँ एल भी लिखा हुआ है। तो चलिए अपना बेबलेट की तरफ बढ़ते हैं, और अच्छा लग रहा है। तो चलिए इसको भी काट लेते हैं हम लोग, ये प्लास्टिक को काट लेते हैं। वाह वाह, लेकिन कंपोनेंट्स बहुत कम लगा है इसे, मतलब चेसी नहीं है तो, चेसी मतलब हम लोग का डिश नहीं है तो। वाह असली, वाह वाह वाह, ये आर्मर और डीवी कोर आइस, अच्छा लग रहा है ये तो। वाह, इसको मैं नहीं खोलूँगा। और ये गिमिक हम लोग कहाँ देख लेते हैं। ये गिमिक हमको बड़ी मतलब जंप करने लग जाता है बेबलेट, हमको देखना है वो सही में करता है कि नहीं, मतलब फ्लेम ब्रांड में करता है कि नहीं, क्योंकि ये में तो हम लोग का करेगा ही शायद टगारोटोमी में। वाह, अच्छा है, सही है, चलिए लगा लेते हैं इसको। मैं लो लो मोड में ही रखूँगा इसको, हाई मोड में नहीं करूँगा। आई होप ये हाई मोड भी काम करे, हमको लो मोड ही अच्छा लगता है। तो चलिए हो गया। और ये सब स्टिकर स्टिकर तो ना बाबा ना, इसको मैं
ना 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 ना, कभी मैं नहीं चिपकाऊंगा, क्योंकि ये स्टिकर थोड़ा दिन के लिए रहने के लिए फिर उखड़ जाता है। इसे बढ़िया नहीं लगाऊंगा, बेकार का इतना मेहनत करूंगा मैं, फिर लुक देता थोड़ा दिन के। ओह, ये तो एल में लगा करके देखा हूँ, और ये पेबलेट तो हम लोग का राइट स्पिन है, तो वापस मैं सेट कर देता हूँ। वाह वाह वाह, नाइस। और इसको लगा लेते हैं, लग जा, लग जा, कहाँ पे, हाँ करेक्ट, हाँ ये हो गया। वाह, अब हो गया। तो चलिए हम लोग बेबलेट घुमा लेते हैं और लगा करके। वाह, अच्छा सा नहीं बैठा था, तो फिर से मैं बैठा था। नाइस, ये हो गया। अरे यार, लग का ही नहीं रहा है। हाँ, 3 2 1 गो शूट। वो अच्छा लग रहा है, अच्छा घूम रहा है। जंप मारो, जंप मारो। ओ अच्छा, ये लॉन्चिंग के टाइम ही ऊपर उड़ गया, हमको लगा कि जंप मारेगा। मैं इसको पूरा मार रहा हूँ, हमको तो कॉमेडी लग गया यहाँ पे। हाँ, फिर से सेट कर। ओ, यहाँ पे तो हो रहा है इससे कुछ, ये वाला अंदर जा रहा है, अब दाबेंगे तो अंदर जाएगा। हाँ, तो मैं फिर से करता हूँ इसको अच्छा से। चिटवन को शूट। वाह, स्टेबल घूम रहा है। वाह, ये जंप मार नहीं रहा है, और ये मतलब लॉन्च के मतलब ये स्टेडियम में लैंड होते हुए वो ख़त्म हो जाता है शायद। इसमें हम लोग सक्सेस होंगे कि नहीं हम लोग को नहीं मालूम, तो वैसे ही घुमा लेते हैं। वाह, काफ़ी शानदार है, हम बहुत खुश हुए ये बेबलेट देख के। और प्राइस तो आप लोग लिंक में देख लीजिए मैं कितना में लिया, और ये मिनिमम प्राइस में ही लिया हूँ मैं। वाह, यही था तो ये बेबलेट और लॉन्चर। आई होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा हो तो ढेर सारा लाइक कर दीजिएगा। ठीक है, मिलते हैं अगला वीडियो में।